अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल एडवाइज़र। आज हमारे पास आई है जी आल्टो VXR 660 cc। इसमें कस्टमर जो इशू बता रहा है हमें, गाड़ी जब स्टार्ट करते हैं तो वो बिल्कुल सही तरीके से स्टार्ट होती है, लेकिन स्लो में खड़े हुए मिसिंग करती है। जब उसको फुल एक्सीलेटर देते हैं तो बिल्कुल एक्सीलेटर भी अपना पूरा लेती है और जो उसकी RPM वगैरह वो भी बिल्कुल सेट है, लेकिन जब उसको स्लो में खड़ी होती है तो मिसिंग करती है। हम इसके प्लग्स वगैरह भी खोल के देखेंगे और इसकी हमने थ्रॉटल बॉडी भी खोल के क्लीन की है, बिल्कुल अंदर से वॉश हो चुकी है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक वायर वगैरह भी इसकी चेक करनी चाहिए। एक प्लग हम इसका खोल के चेक करेंगे, उसी से बाकी प्लग्स की कंडीशन का भी अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात प्लग्स के अंदर ऑयल वगैरह आ जाता है, उसकी वजह से भी गाड़ी जो है स्लो में मिसिंग वगैरह करती है। एक प्लग हम इसका खोल के देखेंगे, अभी देखते हैं कि उसके अंदर क्या कंडीशन है प्लग की। एयर फिल्टर भी इसका बहुत ज़्यादा डस्ट से भरा हुआ था, वो भी हमने चेंज कर दिया। एयर फिल्टर का वैसे इसकी मिसिंग के साथ कोई ताल्लुक़ तो नहीं होता, लेकिन काफ़ी गंदी कंडीशन के अंदर था, वो हमने इसका बिल्कुल चेंज कर दिया, न्यू डाल दिया। अब इसका प्लग हम खोल के देखेंगे उसके अंदर क्या कंडीशन है। अगर तो प्लग इसके बिल्कुल राइट कंडीशन में हुए तो फिर तो प्लग का इशू नहीं होगा, कॉइल्स या फिर कोई वायरिंग वगैरह का इशू होगा। ये देखते हैं, प्लग निकाला है। प्लग की कंडीशन जो है, प्लग के अंदर हल्का सा ऑयल आया हुआ है, और वो जो ऑयल है टैपेट कवर के अंदर छोटे छोटे रिंग्स वगैरह होते हैं जो प्लग्स के अंदर ऑयल जाने से रोकते हैं, उनमें से वो रिंग इसके जो है वो हार्ड हो चुके हैं। हल्का सा प्लग के अंदर ऑयल है। बाकी प्लग की कंडीशन ठीक है। ऑयल की वजह से हल्का सा वो उसमें नमी है, सीपेज है, जिसकी वजह से हल्की सी मिसिंग आ रही थी। अब इसको वापसी प्लग को लगा के फिर इसको दोबारा से स्टार्ट करके देखेंगे मुकम्मल इसकी फ़िटिंग करने के बाद। प्लग को वापसी फिट करने के बाद उसके ऊपर कॉइल भी लगा दी गई है। अब इसके अंदर एयर क्लीनर लगाया जाएगा। हमेशा एयर क्लीनर की मुकम्मल फिटिंग के बाद ही गाड़ी को स्टार्ट करना चाहिए। अगर आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, ताकि आइंदा भी इस तरह की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अल्लाह हाफिज़।